अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आज मेरे पास है फार्मेडिक कंपनी की ब्रांड विनेक्स टेबलेट, जिसकी कंपोजिशन में सालबुटामोल 4 mg शामिल किया गया है, जिसके बलगमी खांसी, दमा वाली खांसी और खांसी की वजह से सांस की नालियों की तंगी को दूर करने के लिए बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं। अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो ये 38 रुपीज़ में पाकिस्तानी मार्केट में दस्तयाब है, और अगर इसकी पैकिंग की बात की जाए तो एक बॉक्स में 20 टेबलेट्स होती हैं। इसको अकॉर्डिंग टू दी डॉक्टर एडवाइस इस्तेमाल करनी चाहिए। अगर मेरी ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।